हेलो नमस्कार, सुखोपीडिया में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मार्किंग स्कीम्स फॉर द शॉर्ट हैंड एग्जाम एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर जूनियर स्टेनोग्राफर एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर असिस्टेंट स्टोर कीपर। तो आगे बढ़ने से पहले प्लीज सब्सक्राइब सुखोपीडिया। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये है द मार्किंग स्कीम्स फॉर द शॉर्ट हैंड एग्जाम एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर जूनियर स्टेनोग्राफर एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर असिस्टेंट स्टोर कीपर। तो मैक्सिमम मार्क्स कितना रहेगा? 70 रहेगा। तो यहाँ पे मार्क्स कितना 70 मिलेगा? कब? नंबर ऑफ एरर्स कितने रहेंगे? 0 रहेंगे। ये कब तक है? अगर आपके 70 मार्क्स कब तक मिलेंगे? नंबर ऑफ एरर्स 5 तक रहेगा। तो आपको 70 मार्क्स मिलेंगे अगर आपके नंबर ऑफ एरर्स 5 रहते हैं। अगर जैसे ही 6 होता है तो 69 होगा, 7 होगा तो 68 हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 35 होगा तो आपको कितने मार्क्स मिलेंगे? 40 मिलेंगे। तो द कैंडिडेट्स विथ एरर मोर देन 40 आर डिस्क्वालिफाइड। तो अगर जिनका एरर मोर देन 35 मार्क्स मिलेंगे कब? आपके जब एरर 40 रहेंगे यहाँ पे। तो ये द कैंडिडेट्स विथ एरर मोर देन 40 आर डिस्क्वालिफाइड। तो अगर आपके एरर 40 से अगर ज्यादा होते हैं तो आप डिस्क्वालिफाइड हो जाएंगे, यानी 41 या 42 एरर्स होते हैं तो आप डिस्क्वालिफाइड हो जाएंगे, आप क्वालिफाई नहीं होंगे। नो वेटेज विल बी गिवन फॉर द डेसिमल वैल्यूज ऑफ एरर व्हाइल अवॉइडिंग मार्क्स। तो डेसिमल वैल्यूज के लिए कोई वेटेज नहीं है यहाँ पे। अब देख लेते हैं मार्किंग स्कीम फॉर टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर स्टेनोग्राफर। यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स कितना है? 30 है। यहाँ पे आपको 15 मार्क्स मिलेंगे कब? जब आपकी स्पीड 35 स्पीड पर मिनट रहेगी यहाँ पे। और 30 मार्क्स कब मिलेंगे? जब आपकी स्पीड 50 रहेगी। तो यहाँ पे देख लेते हैं फुल मार्क्स दैट इज 30 मार्क्स शैल बी अवॉर्डेड ऑन द स्पीड ऑफ 50 वर्ड पर मिनट या इससे ज्यादा होगा। यहाँ पे डेसिमल वैल्यूज के लिए कोई वेटेज नहीं है और बैक स्पेस अलाउ है यहाँ पे, लेकिन उसके लिए कंडीशन है। देख लेते हैं बैक स्पेस में बी अलाउड बिकॉज इफ अ कैंडिडेट्स मेक यूज ऑफ बैक स्पेस की फ्रीक्वेंटली और वेरी फ्रीक्वेंटली इट मीन्स दैट ही सी इज committing more mistakes in speed typing. To correct those mistakes psychologically, they will press backspace key again and again, which in turn will result into lesser speed or reduction of speed at the time of typing of total passage. तो आप ट्राई कीजिएगा कि कम से कम बैक स्पेस यूज कीजिए तो उससे आपको एडवांटेज मिलेगा। अब देख लेते हैं हम यहाँ पे मार्किंग स्कीम ऑफ टाइपिंग टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट स्टोर कीपर। यहाँ पे मैक्सिमम मार्क्स कितना? 100 है। यहाँ पे आपकी स्पीड अगर 35 है तो आपको 50 मार्क्स मिलेगा। अगर आपकी स्पीड 55 है तो आपको 100 मार्क्स मिलेंगे यहाँ पे। तो फुल मार्क्स दैट इज 100 मार्क्स शैल बी अवॉर्डेड ऑन द स्पीड ऑफ 55 वर्ड पर मिनट और हायर। तो इससे ज्यादा रहेगा। और यहाँ पे डेसिमल वैल्यूज के लिए कोई वेटेज नहीं है। अगेन यहाँ पे बैक स्पेस अलाउ है लेकिन कंडीशन सेम है। अब यहाँ पे फार्मूला देख लेते हैं कि नेट स्पीड कैसे निकालेंगे यहाँ पे। तो नेट स्पीड इक्वल टू GW माइनस PE डिवाइडेड बाई टाइम, वेयर GW क्या है? ग्रॉस वर्ड है यहाँ पे, दैट इज टोटल वर्ड्स टाइप्ड। और यहाँ पे PE क्या है? पेनल्टी फॉर एरर्स। तो यहाँ पे एरर कैसे काउंट किए जाएंगे? 2 वर्ड्स विल बी डिडक्टेड इन एवरी सिंगल मिस्टेक। अगर आप एक मिस्टेक करते हैं तो उसके लिए 2 वर्ड्स डिडक्ट किए जाएंगे। इसी मीन्स एरर्स कमिटेड। तो ये था हमारा फार्मूला नेट स्पीड के लिए। और आज हम किसके बारे में बात कर रहे थे? मार्किंग स्कीम्स फॉर द शॉर्ट हैंड एग्जाम एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर जूनियर स्टेनो एंड टाइपिंग टेस्ट फॉर असिस्टेंट स्टोर कीपर के लिए। नाउ प्लीज सब्सक्राइब सुखोपीडिया को जरूर सब्सक्राइब करें और इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा। आप डायरेक्टली वहां से फार्मूला भी दे सकते हैं। थैंक यू।